Hello friends, welcome back to my YouTube channel Vidyarjan. आज के इस लेक्चर में हम ICSE क्लास 10 का हिस्ट्री का जो सबसे पहला चैप्टर है द फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 उसको हम लोग पढ़ेंगे एंड दिस लेक्चर इज प्रेजेंटेड बाय मी राहुल दास. सो लेट अस सी व्हाट आर द टॉपिक्स व्हिच वी आर गोइंग टू डिस्कस इन दिस पर्टिकुलर लेक्चर. सो दीज आर द टॉपिक्स. First of all, we will discuss about a brief understanding of the chapter. Then causes of the war. Under causes of the war, there will be four causes which we will discuss. Political causes, social religious causes, economic causes, and military causes. And in the end, we will discuss the consequences of the war. So these are the topics, and these topics are on the basis of your ICSE board syllabus. So this lecture is going to be a two-part lecture, and this is the first part of the lecture where we will discuss these two topics, a brief understanding and causes of the war. So let us start from our very first topic. So our first topic is a brief understanding of the chapter. See, internationalists such as Veer Savarkar call it the first war of independence. So ये जो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है ये नाम एक्चुअली वीर सावरकर का ही दिया हुआ है. बिफोर दैट, बिफोर वीर सावरकर, देयर वर सम ब्रिटिश ऑफिसर्स लाइक सर जॉन लॉरेंस हु वाज ऑफ द व्यू दैट इट वाज अ मेयर सिपॉय म्यूटिनी. तो कुछ ब्रिटिश ऑफिसर्स का ये मानना था कि ये सिर्फ एक सिपॉय म्यूटिनी है और ये कोई वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस नहीं है. कुछ सिपॉयज ने ईस्ट इंडिया कंपनी के अगेंस्ट में रिवोल्ट किया था. दिस वॉज the view of the British officers like Sir John Lawrence. Sepoys, who were sepoys, the native soldiers, yani jo Indian soldiers East India Company ke army mein the, unhe sepoys kaha jata tha. So besides sepoys, millions of Indians took part in the war. So aisa nahi hai ki is war mein sirf Indian sepoys hi participate kar rahe the. Millions of Indians took part in the war, whether they were zamindars, peasants, farmers, all of them took part in the war. सो जब मिलियंस ऑफ इंडियंस वॉर में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो इसे हम सिर्फ एक सिपॉय म्यूटिनी तो नहीं कह सकते. सो वी विल हैव टू थिंक अबाउट दैट कि क्या ये सच में सिपॉय म्यूटिनी था या फिर इट वॉज द फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस. सो इट इज़ एक्चुअली अ डिबेट, इट इज़ नॉट, वी कैन नॉट से विद कन्फर्मिटी के फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस ही था या फिर इट वॉज अ सिपॉय म्यूटिनी. But one fact is clear ke Hindus and Muslims, they both combined against the British in this war. So they both participated together and they both fought together against the British. Though they did not succeed in their mission, but it continued to inspire Indians in their struggle against the British Raj. So काफी सारे आने वाले जो freedom fighters थे वो लोग इस particular war से काफी ज्यादा inspire हो रहे थे. Though this particular war of independence was not a successful mission. Then our next topic is causes, and causes is going to be one of the most important topic of this chapter. Now under causes we will discuss these causes. Number one, political causes. Now under political causes there are some important points like the doctrine of lapse. So ये doctrine of lapse जो है ये एक बहुत important political cause है war of independence का. ये doctrine of lapse जो है it was introduced by Lord Dalhousie, और Lord Dalhousie का ये claim था कि the IAS adopted without the permission of the company, यानी कोई भी अगर Indian ruler किसी son को अगर adopt करता है without the permission of East India Company तो उस इंडियन रूलर के डेथ के बाद वो जो अडॉप्टेड सन है ही कुड इनहेरिट ओनली द प्राइवेट प्रॉपर्टी ऑफ द डिसीज्ड रूलर. वो अपने फादर का अडॉप्टेड सन अपने फादर का सिर्फ प्राइवेट प्रॉपर्टी इनहेरिट कर सकता है. ठीक है, यानी वो अपने फादर के डेथ के बाद रूलर नहीं बन सकता. ही कैन नॉट अक्वायर द टेरिटरी ऑफ हिज फादर, ही कैन ओनली अक्वायर और इनहेरिट द प्राइवेट प्रॉपर्टी of the deceased ruler. यानी उस इंडियन रूलर के डेथ के बाद ये जो टेरिटरी है इट विल ऑटोमेटिकली गो टू द ईस्ट इंडिया
company. So this was the policy of doctrine of lapse. और इस doctrine of lapse का इस्तेमाल करके काफी सारे states को जैसे सतारा हो गया, सांबलपुर हो गया, झांसी हो गया, इन सारे territories को acquire किया गया था by the East India Company by using doctrine of lapse. Now the second political cause was discourtesy to the Mughal Emperor. Now the at that period of time the Mughal Emperor was Bahadur Shah Zafar. और लॉर्ड डलहौजी ने अनाउंस कर दिया कि ऑन द डेथ ऑफ द किंग यानी बहादुर शाह जफर ही इज द किंग हिज सक्सेसर वुड हैव टू लीव द इंपीरियल पैलेस. तो जो इंपीरियल पैलेस है जहाँ पे बहादुर शाह जफर और उसके पूरे फैमिली वहाँ पे रह रहे थे, लॉर्ड डलहौजी ने ये डिक्लेयर कर दिया कि बहादुर शाह जफर के डेथ के बाद जो है सारे सक्सेसर को, किंग का जो भी सक्सेसर है, उनको इंपीरियल पैलेस छोड़ना पड़ेगा. एंड इन 1856 लॉर्ड कैनिंग अनाउंस दैट बहादुर शाह सक्सेसर वुड नॉट बी अलाउड टू यूज द इंपीरियल टाइटल. और 1856 में लॉर्ड कैनिंग ने यह भी अनाउंस कर दिया कि बहादुर शाह का जो के जो सक्सेसर होंगे दे विल नॉट बी अलाउड टू यूज द इंपीरियल टाइटल. यानी वो लोग एम्परर का जो टाइटल होता है दे विल नॉट बी एबल टू यूज दैट इंपीरियल टाइटल after the death of Bahadur Shah. So this discourtesy was shown to the Mughal Emperor and it was one of the important political cause of the revolt of 1857 because people were very angry with these policies, doctrine of lapse, discourtesy to the Mughal Emperor, because Mughal Emperor jo hai us samay, though he was not so much powerful, but still लोग जो है उसे एक तरीके से इंडिया का रूलर मानते थे उस समय. सो अगर एक मुगल एम्परर को या फिर इंडिया के रूलर को के साथ अगर बुरा बिहेव किया जाएगा, ऑब्वियसली पीपल विल गेट एंग्री अबाउट दैट. सो दिस वाज द सेकंड पॉलिटिकल कॉज. देन another political cause was treatment meted out to Nana Sahib. Here is the image of Nana Sahib. So Nana Sahib ke saath bhi kuch acha treatment nahi kiya gaya. Lord Dalhousie ne Nana Sahib ko jo hai unke father ka pension dene se mana kar diya. Nana Sahib ke jo father the Bajirao II, Bajirao unke Nana Sahib jo the actually he was the adopted son of Bajirao. So that is why he was not granted pension of his father, because Lord Dalhousie ne pehle hi keh diya tha ki in his policy of doctrine of lapse ke kisi bhi ruler ke death ke baad jo hai his adopted son cannot acquire the territory, he can only inherit the private property of the ruler. That is why Dalhousie refused pension to Nana Sahib. So this was the treatment meted out to Nana Sahib, and Nana Sahib also revolted against East India Company because of that. Then East India Company also annexed Awadh in 1856. Nawab Wajid Ali Shah, who was the Nawab of Awadh, was deposed on the grounds that Awadh was not managed well. So Nawab Wajid Ali Shah ko bhi uske position se hata diya gaya. और उसके ऊपर चार्ज ये लगाया गया कि ही वॉज नॉट मैनेजिंग द किंगडम ऑफ अवध वेल. सो पीपल ऑफ अवध ऑल्सो गॉट एंग्री विद दिस. एंड आवर नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट कॉज इज सोशल रिलीजियस कॉजेस. सो पॉलिटिकल कॉज ओवर हो गया, अब आ जाते हैं सोशल रिलीजियस कॉजेस पे. So what were the social religious causes for the war, first war of independence? Number one, fears regarding mass conversion to Christianity. So log jo hai kafi zyada dare hue the because East India Company ne Christian missionaries ko India mein allow kar diya tha, aur jo wo aur wo jo Christian missionaries the they were converting people to Christianity. Jaise schoolon mein, missionary schools mein, jails mein, तो जितने भी क्रिश्चियन मिशनरीज थे वो स्कूल्स में जाते थे, जेल्स में जाते थे, और वहाँ पे लोगों को
क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करने का काम करते थे। सो लोग जो है काफी ज्यादा डरे हुए थे कि उनसे उनका रिलीजन जो है वो छीना जा रहा है एंड दे आर बीइंग कन्वर्टेड टू क्रिश्चियनिटी फोर्सफुली। देन लॉज दैट इंटरफियर विद द रिलीजन एंड कस्टम्स ऑफ द पीपल, कुछ ऐसे लॉज भी बनाए गए हैं ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनी जो हिंदूज के और मुस्लिम्स के रिलीजन और कस्टम के अगेंस्ट में थे, तो इस वजह से भी लोग काफी ज्यादा नाराज थे। कैसे लॉज बनाए गए वो देख लेते हैं। जैसे द एक्ट ऑफ 1850 विच वॉज कॉल्ड हिंदू लॉ ऑफ प्रॉपर्टी, इट इनेबल्ड द कन्वर्ट फ्रॉम हिंदुइज्म टू इनहेरिट द प्रॉपर्टी ऑफ हिज फादर। सो ये जो है एक्चुअली इसको हम लोग अपने फर्स्ट पॉइंट के साथ रिलेट कर सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर एक्ट के थ्रू और इस पर्टिकुलर लॉ के थ्रू ईस्ट इंडिया कंपनी ने उन सारे लोगों को जिन्होंने अपना रिलीजन चेंज किया था और हिंदुइज्म से क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हुए थे या किसी और दूसरे रिलीजन में कन्वर्ट हुए थे, उन्हें ये राइट दे दिया गया कि वो अपने फादर का प्रॉपर्टी इनहेरिट कर सकते हैं। यानी पहले क्या था कि अगर कोई हिंदू किसी दूसरे रिलीजन में कन्वर्ट हो जाता है तो उसे अपने फादर का प्रॉपर्टी इनहेरिट करने का राइट नहीं है। बट आफ्टर दिस लॉ वॉज पास्ड, हिंदू लॉ ऑफ प्रॉपर्टी 1850, ईस्ट इंडिया कंपनी इनेबल्ड द कन्वर्ट फ्रॉम हिंदुइज्म टू इनहेरिट द प्रॉपर्टी ऑफ हिज फादर। देन विडो रीमैरिज एक्ट वॉज पास्ड इन 1856, प्रोहिबिशन ऑफ सती एक्ट वॉज पास्ड इन 1829, और इस प्रोहिबिशन ऑफ सती में दो इम्पॉर्टेंट पर्सन ने काफी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया, राजा राम मोहन रॉय। सो राजा राम मोहन रॉय वॉज वेरी इम्पॉर्टेंट इन दिस पर्टिकुलर एक्ट एंड विलियम बेंटिक। सो विलियम बेंटिक, लॉर्ड विलियम बेंटिक, सो दीज टू पीपल वेर वेरी वेरी influential in passing this Sati Act 1829. Then prohibition of child marriage, female infanticide, all these things were prohibited by different laws. So these were some of the laws that interfered with the religion and customs of the people. और लोगों को ये अच्छा नहीं लग रहा था कि क्यों ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उनके रिलीजन और उनके कस्टम में इंटरफियर कर रही है। दो सम ऑफ द एक्ट्स वेयर बेनिफिशियल फॉर द सोसाइटी, जैसे ये विडो रीमैरिज एक्ट हो गया, प्रोहिबिशन ऑफ सती एक्ट हो गया, प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड मैरिज, फीमेल इन्फेंटिसाइड एक्ट हो गया, दीज वेर सम ऑफ द लॉज विच वेर फॉर द बेनिफिट ऑफ द पीपल, फॉर द बेनिफिट ऑफ द सोसाइटी, बट स्टिल दीज लॉज वेर अगेंस्ट द कस्टम्स एंड रिलीजन ऑफ द पीपल। सो दे वर वेरी एंग्री विथ द ईस्ट इंडिया कंपनी और वो लोग एक बस स्पार्क का इंतजार कर रहे थे कि कब वो लोग जो है ईस्ट इंडिया कंपनी के अगेंस्ट में रिवोल्ट कर दें। सो सिचुएशन जो है रिवोल्ट का बना हुआ था, दे वर ओनली वेटिंग फॉर सम इवेंट टू ऑकर। सो दीज वर द सोशल रिलीजियस कॉजेस। देन देर वर सम अदर सोशल रिलीजियस कॉजेस, इंट्रोडक्शन ऑफ रेलवेज एंड टेलीग्राफ्स। सो रेलवेज और टेलीग्राफ का इंट्रोडक्शन भी एक इम्पॉर्टेंट सोशल रिलीजियस कॉज है 1857 की रिवोल्ट के लिए। वाई हाउ, इन रेलवे कंपार्टमेंट्स पीपल ऑफ ऑल कास्ट हैड टू सिट टुगेदर। सो जो रेलवे कंपार्टमेंट्स बनाए गए थे उनमें पीपल सारे कास्ट से बिलोंग करने वाले लोग जो हैं वो एक साथ बैठते थे, दे हैड टू सिट टुगेदर। और ऐसा माना जाता था कि जब लोअर कास्ट के लोग अपर कास्ट के साथ अगर बैठेंगे तो अपर कास्ट का जो अपर कास्ट विल गेट पोल्यूटेड। सो दिस वॉज द कॉन्सेप्ट ऑफ लोअर कास्ट एंड अपर कास्ट। तो ये जो है अपर कास्ट के लोग जो है इस चीज़ को अच्छा नहीं मान रहे थे कि उन्हें लोअर कास्ट के साथ जो है वो बैठना पड़ेगा एक ही कंपार्टमेंट में। देन देर वॉज अ र्यूमर दैट टेलीग्राफ पोल्स वुड बी यूज फॉर हैंगिंग पीपल हु वर अगेंस्ट कंपनीज रूल इन इंडिया। सो दीज आर सम ऑफ द थिंग्स which annoyed people and people were not very happy with the introduction of railways and telegraphs. Then indignities hurled at Indians. So Indians ka kafi zyada mazak uraya jata tha, unhe humiliate kiya jata tha. Englishmen could insult, humiliate and even kill Indians at will
तो अपनी मर्जी से बिना किसी रीजन के भी इंग्लिशमैन जो है वो इंडियंस को मार भी सकते थे. दे कुड इंसल्ट इंडियंस, दे कुड ह्यूमिलिएट इंडियंस. देन फियर्स रिगार्डिंग इंग्लिश एजुकेशन. सो दिस वाज अनदर सोशल कॉज व्हिच वाज रिस्पांसिबल फॉर द रिवोल्ट ऑफ 1857. वेस्टर्न एजुकेशन वाज नॉट वेल रिसीव्ड बाय द पीपल. जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो इंडिया में वेस्टर्न एजुकेशन को प्रमोट कर रही थी, बट ये वेस्टर्न एजुकेशन जो है वो काफी लोग इस वेस्टर्न एजुकेशन को पसंद नहीं कर रहे थे, स्पेशली द पंडित्स एंड द मौलवीज. तो जो ट्रेडिशनल पंडित्स और मौलवीज थे, जो कि ट्रेडिशनल टीचर्स कहलाए जाते हैं अपने अपने रिलीजन में, दे सॉ इट एज एन अटेम्प्ट टू डिस्करेज इस्लामिक एंड हिंदू स्टडीज. तो इन लोगों को ऐसा लगा, पंडित्स और मौलवीज को ऐसा लग रहा था कि ये वेस्टर्न एजुकेशन को इंट्रोड्यूस करने के पीछे ईस्ट इंडिया कंपनी का जो मकसद है वो एक्चुअली ये है कि इस्लामिक स्टडीज और हिंदू स्टडीज को डिस्करेज करना और धीरे धीरे क्रिश्चियनिटी को बढ़ावा देना. सो दे वर वेरी फियरफुल अबाउट दीज थिंग्स. इट वॉज ऑल्सो सीन एज एन अटेम्प्ट टू इंड्यूसिंग द पीपल टू बिकम क्रिश्चियंस. सो दिस वॉज ऑल्सो द फियर. इसके बारे में हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया है. देन इकोनॉमिक कॉजेस. सो वॉट वर द इकोनॉमिक कॉजेज ऑफ द रिवोल्ट ऑफ 1857? द रूइन ऑफ ट्रेड एंड हैंडीक्राफ्ट्स. सो ईस्ट इंडिया कंपनी के आने के बाद इंडिया की जो अपनी ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज थी, ट्रेड और हैंडीक्राफ्ट्स की इंडस्ट्रीज, दे वर रूइंड. हाउ? हैवी ड्यूटीज ऑन इंडियन सिल्क एंड कॉटन टेक्सटाइल्स इम्पोर्टेड टू ब्रिटेन फ्रॉम इंडिया टू ब्रिटेन. सो इंडियन सिल्क और कॉटन टेक्सटाइल्स पे जो कि ब्रिटेन में इंपोर्ट किया जाता था, उस पर काफी ज्यादा ड्यूटीज लगा दिया गया. अब जब इंडियन गुड्स के ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी काफी ज्यादा लगा दिया जाएगा, तो ब्रिटेन में जब वो गुड्स एंटर करेगा, दे विल हैव टू पे हैवी इंपोर्ट ड्यूटी. सो धीरे धीरे क्या होगा कि ब्रिटेन में इन गुड्स को लोग खरीदना कम कर देंगे एंड दे विल स्टॉप इंपोर्टिंग इंडियन गुड्स, बिकॉज इंडियन गुड्स विल बिकम वेरी कॉस्टली बिकॉज ऑफ हैवी ड्यूटीज. सो जब इंडियन गुड्स को ब्रिटेन जब उसको परचेज नहीं करेगा, ब्रिटेन में इंपोर्ट नहीं किया जाएगा या फिर बाकी सारे किसी कंट्रीज में इंपोर्ट नहीं किया जाएगा, तो धीरे धीरे इंडियन हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज जो है वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो डिक्लाइन होना शुरू हो जाएगा. और ऐसा ही हुआ. देन ब्रिटिश गुड्स वेर इम्पोर्टेड इन टू इंडिया एट अ नॉमिनल ड्यूटी. और दूसरी तरफ जो ब्रिटिश मेड गुड्स है उसको इंडिया में काफी इजीली इंपोर्ट किया जाता था, यानी विद नॉमिनल ड्यूटी और कभी कभी तो फ्री ट्रेड के थ्रू, यानी ब्रिटिश गुड्स को इंडिया में फ्रीली इंपोर्ट किया जाता था विदाउट एनी ड्यूटी, या फिर ड्यूटी अगर कभी लगाया भी जाता था, टैक्स अगर कभी लगाया भी जाता था, तो वो बहुत नॉमिनल सा टैक्स होता था. तो काफी सस्ते दामों में इंडिया में ब्रिटिश गुड्स को इंपोर्ट किया जाता था, जिसके वजह से जो इंडियन मेड गुड्स है उसका डिमांड कम हो गया और ब्रिटिश मेड गुड्स का डिमांड जो है वो इंक्रीज हो गया, बिकॉज ब्रिटिश मेड गुड्स वेर कंपैरेटिवली चीपर देन इंडियन मेड गुड्स. और चीपर इसलिए था बिकॉज ब्रिटिश का जो गुड्स था, ब्रिटिश मेड गुड्स था, वो एक्चुअली इंडस्ट्री मेड गुड्स था, मशीन मेड गुड्स था. और इंडिया में बिकॉज मशीन्स का उतना ज्यादा इंट्रोडक्शन हुआ नहीं था, तो इंडियन मेड गुड्स जो थे वो बेसिकली हैंडमेड गुड्स हुआ करते थे, एंड हैंडमेड गुड्स वेर विल ऑलवेज बी कॉस्टली. सो इंडियन गुड्स कुड नॉट कम्पीट विद ब्रिटिश गुड्स एंड दिस इज हाउ इंडियन ट्रेड एंड हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज रूइंड. देन इम्पोवेरिशमेंट ऑफ कल्टिवेटर्स. द परमानेंट सेटलमेंट एक्ट ऑफ 1793 गेव जमींदार्स द पावर टू इजेक्ट द कल्टिवेटर्स फॉर नॉन पेमेंट ऑफ द ड्यूज. तो ये जो परमानेंट सेटलमेंट एक्ट पास किया गया था 1793 में, इस एक्ट के अकॉर्डिंगली जमींदार को सारा पावर दे दिया गया कि वो जो कल्टीवेटर है, जो एक्चुअली ग्रो कर रहा है लैंड पे क्रॉप्स, उसको कभी भी उस जो है निकाला जा सकता है उसके लैंड से बाय द जमींदार्स. तो अगर कल्टीवेटर अपना पेमेंट यानी जो टैक्स रेवेन्यू पे करने में अगर वो सक्सेसफुल नहीं होता है, अगर वो रेवेन्यू पे नहीं कर पाता है जितना फिक्स रेवेन्यू उसे पे करना है, देन द जमींदार्स हैड द पावर टू इजेक्ट द कल्टीवेटर्स, यानी उसे अपने जमीन से निकाला जा सकता था कल्टीवेटर्स को.
देन ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द नेट प्रोड्यूस वॉज क्लेम्ड एज लैंड रेवेन्यू, और लैंड रेवेन्यू जो है वो भी काफी ज्यादा हाई था, ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द नेट प्रोड्यूस. सो नेट प्रोड्यूस का ऑलमोस्ट हाफ जो है वो एज अ लैंड रेवेन्यू पे करना पड़ता था. सो कल्टिवेटर्स के पास काफी कम जो है प्रोड्यूस बचता था जिसे वो मार्केट में सेल करते थे, और मार्केट में सेल करने के बाद जो है उनके पास खुद के कंजम्पशन के लिए जो है वो हार्डली कुछ क्रॉप्स जो है वो बचा रहता था. सो लैंड रेवेन्यू वॉज वेरी हाई. देन अनेबल टू पे द लैंड रेवेन्यू द फार्मर्स वर ड्रिवन मोर एंड मोर टू बोरो फ्रॉम द मनी लेंडर्स. और जब कल्टिवेटर्स हैं या जो फार्मर्स थे वो लोग जब लैंड रेवेन्यू पे नहीं कर पाते थे खुद से, तो उन्हें पैसा बोरो करना पड़ता था मनी लेंडर्स से एट अ वेरी हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट. सो ये भी एक प्रॉब्लम था फार्मर्स के लिए. सो दीज वेयर सम ऑफ द कॉजेज फॉर द इम्पोवरिशमेंट ऑफ कल्टिवेटर्स. देन इंडिया वॉज मेड द एक्सपोर्टर ऑफ रॉ मटीरियल्स एंड इम्पोर्टर ऑफ फिनिश्ड गुड्स. इंडिया को जो है एक तरीके से रॉ मटीरियल का एक्सपोर्टर बना लिया गया. इंडिया जो है वो एक्सपोर्ट करता था रॉ मटीरियल टू ब्रिटेन एंड अदर यूरोपियन कंट्रीज, बिकॉज ब्रिटेन और यूरोपियन कंट्रीज में इंडस्ट्रियलाइजेशन आ गया था और उन्हें रॉ मटीरियल्स का जरूरत था, तो वो इंडिया को एज अ रॉ मटीरियल रिसोर्स यूज करते थे. और जो भी ब्रिटेन और यूरोपियन कंट्रीज में मैन्युफैक्चर्ड होता था गुड्स, फिनिश गुड्स, उसे वो इंडिया में लाकर सेल करते थे एट अ वेरी चीप रेट. सो इंडिया वॉज मेड द एक्सपोर्टर ऑफ रॉ मटीरियल्स टू यूरोपियन कंट्रीज एंड इम्पोर्टर ऑफ फिनिश गुड्स फ्रॉम यूरोपियन कंट्रीज. सो दीज वेयर सम ऑफ द इकोनॉमिक कॉजेज. अनदर इकोनॉमिक कॉज वॉज इनह्यूमन ट्रीटमेंट मीटेड आउट टू इंडिगो कल्टिवेटर्स. सो इंडिगो कल्टिवेटर्स के साथ भी ट्रीटमेंट जो है वो काफ़ी बुरा ट्रीटमेंट हो रहा था. The peasants were forced to cultivate indigo. Peasants को indigo cultivate करने के लिए force किया जाता था. Indigo होता क्या है? Basically इससे dyes produce होता है, which was very much in demand in countries like China. तो इसका China जैसे countries में काफ़ी ज़्यादा demand था world market में, इसलिए British जो है वो इस indigo को काफ़ी ज़्यादा वो लोग produce करवाते थे Indian farmers से. और इंडिगो एक ऐसा क्रॉप था जिसे फार्मर्स जो है वो खा नहीं सकते थे. इट कैन नॉट बी कंज्यूम्ड. सो फार्मर्स के लिए एक प्रॉब्लम हो जाता था कि अगर वो इंडिगो प्रोड्यूस करेंगे तो वो फिर खाएंगे क्या. सो पेजेंट्स को ये फोर्स किया जाता था कि वो सिर्फ और सिर्फ इंडिगो प्रोड्यूस करें और अपने फील्ड में कुछ भी प्रोड्यूस ना करें, ठीक है. बिकॉज इंग्लिश प्लांटर्स जो थे जो बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट पे फार्मर से फार्मिंग करवाते थे, उनके लिए ये इंडिगो प्रोड्यूस करना ज़्यादा प्रॉफिटेबल था, ना कि राइस और वीट और इस तरीके का क्रॉप्स. बिकॉज राइस वीट जो है इन सब चीज़ का वर्ल्ड मार्केट में उतना ज़्यादा डिमांड नहीं था जितना ज़्यादा इंडिगो का था. सो इंग्लिश प्लांटर्स वेयर इंटरेस्टेड इन ग्रोइंग इंडिगो एंड दे वेयर फोर्सिंग कल्टिवेटर्स टू ग्रो इंडिगो, बट इट वॉज नॉट इन फेवर ऑफ फार्मर्स बिकॉज फार्मर्स इंडिगो को खा तो नहीं सकते. देन लॉस ऑफ लाइवलीहुड. Millions of artisans and craftsmen lost their job because of destruction of indigenous industries. तो जब indigenous industries, जैसे अभी हम लोगों ने बात किया कि जो textile industries था और जो handicraft industries था और जो बाकी जो traditional industries थे वो जो है destroy होने लगे, और इसके वजह से जो artisans थे, craftsmen थे, millions of artisans and craftsmen, they all lost their jobs. So these were the economic causes which were responsible for the revolt of 1857 or the first war of independence, we can say. Then there was military cause. So under military causes we can see that a low salary and poor prospects of promotion. So jo Indian soldiers the East India Company ke army mein unhe kafi kam salary unhe diya jata tha इन कंपेरिजन टू यूरोपियन ऑफिसर, और उनका जो प्रमोशन का प्रोस्पेक्ट था वो भी काफ़ी ज़्यादा कम था, यानी हार्डली कभी किसी इंडियन सोल्जर का प्रमोशन होता था. सो लो सैलरी एंड पुअर प्रोस्पेक्ट ऑफ प्रमोशन फॉर इंडियन सोल्जर्स. देन फॉल्टी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ट्रूप्स, यानी ट्रूप्स का डिस्ट्रीब्यूशन जो था वो भी काफ़ी ज़्यादा फॉल्टी था. यानी द की प्लेसेज लाइक दिल्ली एंड अलाहाबाद हैड नो ब्रिटिश आर्मीज. यानी जो की इम्पॉर्टेंट प्लेसेस था ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए, जैसे दिल्ली हो गया, इलाहाबाद हो गया, वहाँ पे कोई ब्रिटिश आर्मी नहीं था, वहाँ पे बेसिकली इंडियन सोल्जर्स ही पोस्ट किए जाते थे, ठीक
ठीक है, तो ये भी एक बेनिफिशियल चीज हो गया इंडियन सोल्जर्स के लिए कि जब वो लोग उन लोगों ने जब रिवोल्ट किया तो पहले से ही वो लोग जो की प्लेसेस है जैसे दिल्ली हो गया, इलाहाबाद हो गया, वहां पे वो लोग स्टेशन थे और वहां पे ब्रिटिश आर्मीज कम था, जिसकी वजह से उन लोगों को इन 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 सारे जगहों पे रिवोल्ट करने में काफी आसानी हुआ, उनके पास एक्सेस था वेपन्स का. सो दीज वेर सम ऑफ द मिलिट्री कॉजेस. देन ऑब्वियसली जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट 1856, इस एनलिस्टमेंट एक्ट के अकॉर्डिंगली जितने भी इंडियन सोल्जर्स थे उन्हें रिक्रूट करते करने करते वक्त जो है उनसे एक डॉक्यूमेंट पे ये साइन करवा लिया जाता था कि उन्हें कंट्री के बाहर कहीं भी भेजा जाएगा, यानी इंडिया के बाहर कहीं भी किसी फॉरेन कंट्री में वॉर फाइट करने के लिए भेजा जाएगा तो उन्हें जाना पड़ेगा, एंड इट वाज कंपलसरी. बट ये एक रिलीजियस इशू था इंडियन सोल्जर्स के लिए, बिकॉज इंडियन सोल्जर्स जो है ये बिलीव करते थे कि अगर वो सी क्रॉस करते हैं, सेवन सीज अगर क्रॉस करते हैं, फिर सी क्रॉस करते हैं तो उनका जो वो लोग जब सी क्रॉस करके फिर वापस आएंगे इंडिया में तो उन्हें अपने कम्युनिटी से बाहर निकाल दिया जाएगा, उन्हें अपने कास्ट से बाहर निकाल दिया जाएगा. सो इट वॉज अ काइंड ऑफ रिलीजियस थिंग फॉर इंडियन सोल्जर्स कि वो लोग जो है सी क्रॉस नहीं करते थे. सो दिस जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट वॉज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट मिलिट्री कॉज फॉर द फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस एंड देन द इमीडिएट कॉज. तो जैसा कि मैं स्पार्क का बात कर रहा था कि जितने भी लोग गुस्सा थे ईस्ट इंडिया कंपनी से, वो लोग बस एक स्पार्क का इंतजार कर रहे थे कि इस तरीके का कोई कोई भी ऐसा इवेंट हो जिससे रिवोल्ट शुरू हो जाए और वो लोग फिर पार्टिसिपेट करें इस रिवोल्ट में. एंड दिस दैट स्पार्क वॉज प्रोवाइडेड बाई द इंट्रोडक्शन टू द एनफील्ड राइफल्स. सो एनफील्ड राइफल इंट्रोड्यूस किया गया और उस एनफील्ड राइफल का जो बुलेट है एक्चुअली वो कार्ट्रिज जिसे हम बोलते हैं, एनफील्ड राइफल में वो कार्ट्रिज डाला जाता था और फिर उसे फायर किया जाता था. तो वो जो कार्ट्रिज है उसका जो रैपर था वो काऊ और पिग फैट से बना हुआ होता था, ठीक है, और उस रैपर को टियर ऑफ करना होता था अपने दांतों से. सो काऊ और पिग फैट से बना हुआ रैपर, उसके अंदर कार्टेज है और उसको टियर ऑफ करना है अपने दांतों से. इट वाज अ रिलीजियस इशू फॉर बोथ द इंडियन एंड मुस्लिम सोल्जर्स, बिकॉज काऊ फैट से अगर बना हुआ है वो रैपर तो इट इज, और सोल्जर्स को पता भी नहीं होता था कि वो काऊ फैट और पिग फैट से बना हुआ है. तो अगर काऊ फैट और काउज जो है वो इंडियंस के लिए काफी ज्यादा होली था और पिग जो है वो पिग फैट को जो है मुस्लिम्स हाथ भी नहीं लगाते हैं. सो अगर उसे अपने दांतों से टियर ऑफ करना पड़ेगा तो ऑब्वियसली ये हिंदूज और मुस्लिम्स का बिलीफ था कि उनका रिलीजन जो है वो ये डेंजर में आ जाएगा. सो इट वाज अ रिलीजियस इशू फॉर देम और बस इसके बाद से दिस पर्सन मंगल पांडे, सो पीपल से दैट ही वॉज द फर्स्ट पर्सन टू रिवोल्ट अगेंस्ट द इंट्रोडक्शन ऑफ एनफील्ड राइफल, और उसने अपने जो कमांडिंग ऑफिसर था उसका उसे जो है गोली मार दिया एंड ही वॉज कैप्चर्ड एंड ही वॉज हैंग्ड. और उसके बाद जो है रिवोल्ट धीरे धीरे पूरे नॉर्थ इंडिया में बेसिकली ये रिवोल्ट जो है वो फैल गया. सो दीज वेयर दी causes of the revolt of 1857 or we can say the first war of independence. और हम अपने अगले लेक्चर में consequences of the revolt of 1857 को डिस्कस करेंगे. सो डू नॉट फॉरगेट टू वॉच द नेक्स्ट लेक्चर. थैंक यू सो मच.